नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सलाम राम, सत श्री अकाल। आपसे ये कहना चाहूँगा किसानों के बारे में कि मैं खुद ही आदमी हूँ पैरामिलिट्री से। किसानों की इतनी बुरी हालत है जिसका कोई ठिकाना नहीं है। मेरे जैसा भाई अगर देश सेवा के लिए फौज में नहीं जाता तो मेरा घर परिवार बर्बाद हो जाता। मेरा क्या, ऐसे बहुत से फौजी भाई हैं और खेती किसानी के लिए तो इतनी बुरी हालत है आज के टाइम में सिस्टम ने, और जितने भी राजनीतिक संगठन हैं सबकी ऐसी स्थितियां हैं कि वो किसान को नहीं चाहते। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, देखो बारिश मौसम इतना ख़राब है, गेहूं अभी कट रही है, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि भाइयों अपनी समस्याओं को देखो। किसान दवाई लेने जाएगा तो उसकी क्या हालत होती है, नगद पेमेंट करेगा। और किसान बच्चों के लिए कोर्स लेने जाएगा, प्रिंट रेट पे लेगा। कोई भी चीज़ खरीदेगा प्रिंट रेट पे लेगा। लेकिन किसान को कोई सुनने वाला है नहीं। किसान खुद अपनी सुनने वाला नहीं है। किसान की औलादें अपनी चीज़ों को समझने वाली नहीं है। तो हमें सोचना पड़ेगा कि हमारी स्थिति कितनी भयंकर है। किसान जो है धर्मों में, जातियों में भटक चुका है, बुरी हालत है। अगर हम नहीं संभले तो हमारा अंत हो जाएगा। अभी गेहूं कट रही है, सामने देखिए आप, और बारिश सिर पर है। दाना नहीं बचेगा, लेकिन जो बड़े बड़े बुद्धिजीवी शहरी हैं वो सूंघ सूंघ कर गेहूं खरीदते हैं, आटा खरीदते हैं, लेकिन किसान का उनको नहीं अंदाजा है। तो मेरे भाइयों, मैं यही विनती करूंगा कि अपने आप को संभाल लो और अपने हक की आवाज़ उठाओ। 1 जून से 10 जून तक गांव बंद का एक आंदोलन शुरू हो रहा है, किसान आंदोलन। घर बैठे आपको किसी को हिंसा से या किसी चीज़ को, तेज आक्रामक चीज़ों से नुकसान नहीं पहुंचाना है। देश अपना है, संपत्ति अपनी है। हमें घर बैठे अपनी निकासी रोकनी है हर चीज़ की। आप उस मुहिम में शामिल होइए और अपनी चीज़ों को बाहर भेजने से रोकिए। अगर 10 दिन तक आपने ऐसा कर दिया, गेहूं, दूध, अन्न, जल, जो भी कुछ आपका शहर की तरफ जाता है उसको आप बंद कर दीजिए। तभी ये लोग आपकी मुहिम में शामिल होंगे, आपके दर्दों में शामिल होंगे। मैं तकलीफ़ें जानता हूँ। मैं अगर नौकरी पे नहीं होता हमारा भी परिवार बर्बाद हो गया होता। अब फौज में किसान की औलाद जाती इसलिए है, वो शारीरिक रूप से सक्षम होती है और उसको आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है अपने परिवार को बचाने के लिए। तो मेरे भाइयों, मैं यही कहना चाहूँगा कि अपनी चीज़ों को संभालने के लिए एक मुहिम शुरू कर दो। 1 जून से 10 जून तक गांव बंद की एक मुहिम शुरू हो रही है, उसमें शामिल हो जाओ। अपनी फसलों को, अन्न को, दूध को रोको और इनके बंद बहरे कानों में और इनकी बंद गीड़ लगी आंखों में अब इन्होंने भुगतान, मूल्य निर्धारण, बचत, सब कुछ तो पूंजी कर रखी है। तो किसान और किसान की औलाद भी पैसे के लिए भाग रहे हैं। तो हमें भी तो हिस्सेदारी चाहिए भाई, इसमें मूल्य निर्धारण हमारा हो, हमारी बचत भी अच्छी हो, हमारा भुगतान भी हो सही कीमत पे। जो इन्होंने अर्थव्यवस्थाओं में जो चीज़ें लागू कर रखी हैं पूंजी के तौर पर, तो हमें भी तो उस चीज़ में शामिल किया जाए। तो मेरे भाइयों, अब ऐसा नहीं है कि हम परंपरागत खेती कर रहे हैं। हम इधर बैंगन लगा रखे हैं, आम के बाग हैं, गेहूं भी है, सब कुछ है, उसके बाद भी हमारी समस्याओं का कोई समाधान नहीं है। तो मेरे भाइयों, मैं विनती करना चाहूँगा कि अपनी चीज़ों में शामिल हो। यहाँ पर परिवार भी है, सब देख रहे हैं, इसलिए ज़्यादा नहीं कह पाऊँगा। इंकलाब जिंदाबाद। अपनी चीज़ों के लिए जुटो, जो तुम्हारी आर्थिक व्यवस्था है। किसानों की औलादों से खासकर कहना चाहूँगा, आप राजनीतिक चीज़ों में और धर्म के ढांचों में मत फंसो, क्योंकि हमारे पुरखे, हमारी आने वाली पीढ़ी सब कुछ इसी से है। नौकरी का कोई भरोसा नहीं है, बिजनेस का कोई भरोसा नहीं है। ज़मीन ही दुनिया की दायनी है, ज़िंदगी यही देती है। अन्न ही हमारा एक ऐसा साधन है जो जीवन को एक बड़ा स्तर देता है। नमस्कार।